ओके गाइस, तो आज हम आ चुके हैं कावासाकी के शोरूम और आज है कावासाकी H2 SX की सेकंड सर्विस आफ्टर अ लॉन्ग टाइम। बिकॉज कोविड चल रहा था तो मैं सर्विस करा नहीं पाया। तो आज मैं आपको पूरी सर्विस दिखाऊंगा, उसकी कितनी कॉस्ट आती है सेकंड सर्विस की, उसमें क्या क्या होगा। और फाइनली टायर चेंज, बिकॉज देयर इज़ अ न्यू सेट ऑफ टायर। जो पुराना टायर है उसका मैंने बर्नआउट मारकर एक वीडियो डालूंगा, होपफुली इससे पहले आएगी वो वीडियो। एंड सो विल गो इनसाइड and check out what's going on. एक टायर इसका निकल चुका है अभी, फ्रंट टायर। इसमें न्यू टायर लगेगा अभी और फिर हम रेयर वाला टायर निकालेंगे। तो ये इंजन ऑयल निकल गया अभी, ड्रेन कर दिया हमने इंजन ऑयल सारा। ये बताएंगे हमें क्या कर रहे हैं। ऑयल फिल्टर, अच्छा ऑयल ये फिल्टर दिखाओ। एयर फिल्टर की कंडीशन आप देख सकते हैं, बहुत गंदी है, बहुत ही बुरी हालत है। हम इसको नया डालेंगे, दूसरा चेंज कर देते हैं। नया एयर फिल्टर लाया है ये। और अब फाइनली टैंक नीचे से निकालने की कोशिश। उप्पी भाई बड़ा ही स्माइल देते हुए टाइम देख रहे हैं, जल्दी है उप्पी भाई को। ये है नया ऑयल फिल्टर। और अब इंजन ऑयल डालेंगे हम। इंजन ऑयल दिखाना यार कौन सा है। ये है आपका 10W40 मॉड्यूल का 300V 10W40 और इसके ऑलमोस्ट 5 डालेंगे या 5 लीटर्स। तो ये 5 लीटर्स अब डालेंगे हम। ये ऑयल फिल्टर में भी डल रहा है। अच्छा, ताकि ड्राई ना हो, इन्होंने बता रहे हैं। तो पहले ऑयल फिल्टर में डालते हैं, उसके बाद पूरा फिल करेंगे हम। ब्रेक पैड चेक हो रहे हैं। तो ये अभी ऑयल फिल्टर फिट हो रहा है और इसके बाद इंजन ऑयल हम डालेंगे। ये शाहरुख भाई हमारे ऑयल फिल्टर लगा रहे हैं। तो अब बारी है इंजन ऑयल की। अब इंजन ऑयल डालेगा और 5 बॉटल्स। और अब हम कूलेंट डालेंगे। दैट्स द कूलेंट बीइंग पुट इन। ये गया कूलेंट। तो वो जो आपको ग्रीन ग्रीन सा दिख रहा है उसमें फिल हो रहा है नीचे कूलेंट। तो ये हमारा फ्रंट टायर आ गया है और इसमें नया टायर इंस्टॉल हुआ है M5। और अब इसके बाद हमारा पीछे का टायर जो है वो जाएगा। और अब ये हम पीछे वाला टायर निकाल रहे हैं। इसमें बर्नआउट किया था मैंने, तो आप देख सकते हो पूरा टायर ख़त्म हो गया। अब चेन क्लीनिंग। और
इसमें न्यू डिस्क पैड्स लगे हैं, रेयर वाले, फ्रंट वाले ठीक थे, रेयर वाले डिस्क पैड्स लगे हैं। न्यू टायर M5 भी हम इंस्टॉल कर रहे हैं फाइनली, शाहरुख भाई इंस्टॉल कर रहे हैं। So it was very much difficult to find a tire in this COVID season. Import duties, कुछ import का issues था, तो finally 190 section का ये टायर है and you can see So finally the bill has come and it includes the chain clean. So the oil filter has been changed, the air filter has been changed, the chain lube has been done, and of course 4.5 liters of engine oil with 28% of GST and 9% on different items. So total came out to be 19,086. That's a lot. So that's the service cost, guys, for second service of H2 SX. That's the bike. तो फाइनली सर्विस हो गई है, अब घर जाने का टाइम है और आई होप यू लाइक द वीडियो. प्लीज़ डू सब्सक्राइब. टोटल बिल 19,000 once again and I'll see you next time. Thank you.